जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए टॉप जी के जीएस के प्रश्न। ये ऐसे प्रश्न हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आप चाहे रेलवे ग्रुप डी, एनटीपीसी या किसी भी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, प्रैक्टिस के तौर पे भी इस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो के अंत में फीडबैक जरूर दीजिएगा। जो भी क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है, आपके एनटीपीसी एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे। पहला क्वेश्चन जो पूछा है वह पूछा है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। आपसे पूछा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। चलिए राइट आंसर आप लोग मेरे साथ कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार। बिहार इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। जनसंख्या घनत्व का अर्थ होता है किसी राज्य या देश के प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में रहने वाली व्यक्तियों की संख्या। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार राष्ट्रीय औसत जनसंख्या घनत्व 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य जो है वो आपका बिहार हो जाता है। बिहार में 1106, कितना 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। दूसरे स्थान पर पश्चिम बंगाल जिसका है 1028 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। सबसे कम घनत्व वाला राज्य कौन सा, यह भी ध्यान रखिएगा। सबसे कम घनत्व वाला जो राज्य है वो अरुणाचल प्रदेश है। अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पर जनसंख्या घनत्व है 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो ये सब पॉइंट ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है अकबर का इतिहास अकबरनामा निम्नलिखित में से किसने लिखा था। आपसे पूछा है कि अकबर का इतिहास अकबरनामा निम्नलिखित में से किसने लिखा था। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, अबुल फजल ने। अबुल फजल इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अबुल फजल अकबर के दरबार के नवरत्नों में से एक था। उसने अकबर के शासन का विवरण अकबरनामा में लिखा। इसका तीसरा भाग आईने ए अकबरी कहलाता है। अकबरनामा फारसी भाषा में लिखा गया या मुगल इतिहास का महत्वपूर्ण स्त्रोत्र है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है भारतीय राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। आपसे पूछा है कि भारतीय संविधान में राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद 61। अनुच्छेद 61 इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद 61 में भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की विस्तृत प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। यह प्रक्रिया तब लागू होती है जब राष्ट्रपति पर संविधान का उल्लंघन का आरोप लगाया जाता है। महाभियोग की प्रक्रिया प्रस्ताव संसद की किसी एक सदन लोकसभा या राज्यसभा में लाया जा सकता है। प्रस्ताव के लिए सदन के कुल सदस्यों का कम से कम 1/4 हस्ताक्षर होना आवश्यक है। प्रस्ताव पारित होने से 14 दिन पहले सूचना दी जाती है। प्रस्ताव पारित करने के लिए सदन के कुल सदस्य संख्या के 2/3 बहुमत की आवश्यकता होती है। बाकी विकल्पों की बात करें तो अनुच्छेद 56 जो है राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि से संबंधित है। अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति की क्षमादान देने की शक्ति से संबंधित है। अनुच्छेद 75 मंत्रिपरिषद की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की जिम्मेदारी से संबंधित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा उत्तर पश्चिम में भारत की सीमा किस देश के साथ लगती है। आपसे पूछा कि उत्तर पश्चिम में भारत की सीमा किस देश के साथ लगती है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, अफगानिस्तान इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। भारत की उत्तर पश्चिम दिशा में अफगानिस्तान स्थित है। वर्तमान में यह सीमा पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर यानी पीओके क्षेत्र से संबंधित मानी जाती है। भारत की सबसे लंबी अंतरराष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है, अब एग्जाम में पूछते तो बांग्लादेश देश के साथ लगती है। भारत कुल 7 देशों के साथ स्थलीय सीमा साझा करता है। उत्तर में चीन और नेपाल स्थित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा अंतरराष्ट्रीय न्यायालय कहां स्थित है। आपसे पूछा कि अंतरराष्ट्रीय न्यायालय कहां स्थित है। चलिए राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। द हेग नीदरलैंड में अंतरराष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का मुख्य न्यायिक अंग है। इसका मुख्यालय हेग नीदरलैंड में स्थित है। इसे संयुक्त राष्ट्र चार्टर के तहत 1945 में स्थापित किया गया और 1946 में कार्य प्रारंभ किया गया। इसमें 15 न्यायाधीश होते हैं जिन्हें 9 वर्ष के लिए चुना जाता है।
इसका जो प्रमुख कार्य है वो देशों के बीच विवादों का निपटारा करना और कानूनी सलाह देना। अब चलते हैं अगले प्रश्न क्यों देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है अशोक के अधिकांश शिलालेख किस भाषा में था। आपसे पूछा कि अशोक के अधिकांश शिलालेख किस भाषा में थे, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी प्राकृत भाषा में। ऑप्शन सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। सम्राट अशोक के अधिकांश शिलालेख प्राकृत भाषा में थे। इन्हें मुख्यतः ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था। अशोक ने अपने संदेश जनता तक पहुंचाने के लिए सरल भाषा का उपयोग किया था। कुछ शिलालेख खरोष्टी यूनानी और अरमाइक में भी मिले हैं। अशोक का संबंध मौर्य वंश से था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है पुणे में लड़कियों के लिए पहला स्कूल किसने खोला था। आपसे पूछा कि पुणे में लड़कियों के लिए पहला स्कूल किसने खोला था, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए सावित्रीबाई फुले ने। ऑप्शन ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सावित्रीबाई फुले ने। सावित्रीबाई फुले ने पुणे में लड़कियों के लिए पहला स्कूल खोला। उन्होंने महिला शिक्षा और सामाजिक सुधार के लिए महत्वपूर्ण कार्य किए। वह भारत की पहली महिला शिक्षिका मानी जाती हैं। उनके पति ज्योतिराव फुले ने भी सहयोग दिया, बाल विवाह और जाति प्रथा के खिलाफ कार्य किया। अब चलते हैं अगले प्रश्न को देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। आपसे पूछा है कि निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, यानी कि गलत विकल्प आपको छांटना है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो भरतनाट्यम या तमिलनाडु का है या एकदम सही है। ऑप्शन ए एकदम सही है। कथकली कर्नाटक या गलत विकल्प है। अगला विकल्प भी देख लेते हैं उड़ीसी उड़ीसा का लोक नृत्य है या भी सही। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है तो या भी सही है। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जो कि सही सुमेलित नहीं है। कथकली भारत के राज्य केरल की प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य शैली है, ना कि कर्नाटक की। यह नृत्य रूप संगीत अभिनय और नृत्य का समन्वय है और इसमें पौराणिक कथाएं महाभारत और रामायण का मंचन किया जाता है। बाकी विकल्पों की बात करें तो बाकी विकल्प जो है सही हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न को देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है डॉक्टर सुनंदरा नायर का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है। आपसे पूछा है कि डॉक्टर सुनंदरा नायर का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी मोहिनी अट्टम। मोहिनी अट्टम इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर सुनंदा नायर प्रसिद्ध मोहिनी अट्टम नृत्यांगना है। मोहिनी अट्टम केरल का प्रसिद्ध नृत्य है, मुख्यतः महिलाओं द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। या एनटीपीसी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। मोहिनी का अर्थ आकर्षक महिला रूप होता है। इसकी मुद्राएं कोमल और लयबद्ध होती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है महात्मा गांधी ने साल्ट मार्च यानी कि नमक यात्रा कहां से शुरू की थी। आपसे पूछा कि महात्मा गांधी ने साल्ट मार्च यानी कि नमक यात्रा कहां से शुरू की थी, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी साबरमती इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नमक यात्रा की शुरुआत साबरमती आश्रम से हुई थी। इसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया। इसका उद्देश्य अंग्रेजों के नमक कानून का विरोध करना था। यात्रा का समापन दांडी में हुआ। यह 1930 में शुरू हुई थी। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न पूछा कौन सा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट घास कोर्ट में खेला जाता है। आपसे पूछा है कि कौन सा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट घास कोर्ट में खेला जाता है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस प्रश्न को इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए आपके आने वाले एग्जाम के लिए। बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो विंबलडन ओपन जो है टेनिस का सबसे पुराना और प्रतिष्ठित ग्रैंड स्लैम है। तो ऑप्शन सी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जो कि घास कोर्ट में खेला जाता है या हर साल लंदन यानी कि इंग्लैंड में खेला जाता है। इसका खासियत यह है कि घास पर खेला जाने वाला एकमात्र ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है। बाकी ग्रैंड स्लैम की बात करें तो फ्रेंच ओपन जो है क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। कहां पर, तो यह क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। ऑस्ट्रेलिया ओपन की बात करें तो यह हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है और यूएस ओपन की बात करें तो यह भी हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो आपका विंबलडन ओपन जो है यह आपका जो है क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न को, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है भारत में मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या है। आपसे पूछा है कि भारत में मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना और स्थिरता बनाए रखना। मौद्रिक नीति का मुख्य उद्देश्य मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना है। इसे भारतीय रिजर्व बैंक संचालित करता है। यह अर्थव्यवस्था में धन की आपूर्ति को नियंत्रित करती है। रेपो रेट मौद्रिक नीति का प्रमुख उपकरण है।
अब चलते हैं अगले प्रश्न को, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है 95वां संविधान संशोधन जो कि 2009 में हुआ किसके आरक्षण से संबंधित है। आपसे पूछा कि 95वां संविधान संशोधन जो कि 2009 में हुआ किसके आरक्षण से संबंधित है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से यानी कि SC ST से 95वें संविधान संशोधन द्वारा SC ST आरक्षण की अवधि बढ़ाई गई। यह संशोधन 2009 में पारित हुआ। इससे लोकसभा और विधानसभा में आरक्षण जारी रखा गया। यह आरक्षण 10 वर्षों के लिए बढ़ाया गया था। संविधान में समय समय पर इसकी अवधि बढ़ाई जाती है। संविधान संशोधन जो है सामाजिक न्याय की दिशा में महत्वपूर्ण कदम होते हैं। अब चलते हैं अगले प्रश्न को, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है DRDO का पूरा नाम क्या है। आपसे पूछा है कि DRDO का पूरा नाम क्या है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। या इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना 1958 में की गई थी। DRDO का मुख्य कार्य जो है देश के लिए अत्याधुनिक रक्षा तकनीक का विकास करना, मिसाइल, रडार, टैंक, फाइटर सिस्टम, इलेक्ट्रॉनिक्स और युद्ध सामग्री बनाना। इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो वर्तमान में अध्यक्ष डॉक्टर समीर बी कामत है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है ग्रेट बाथ यानी कि विशाल स्नानागार कहाँ स्थित है। आपसे पूछा कि ग्रेट बाथ यानी कि विशाल स्नानागार कहाँ स्थित है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, मोहनजोदड़ो में। ऑप्शन डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। ग्रेट बाथ सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल मोहनजोदड़ो में मिला। यह सार्वजनिक स्नानागार माना जाता है। इसकी जल निकासी व्यवस्था अत्यंत विकसित थी। मोहनजोदड़ो वर्तमान पाकिस्तान में स्थित है। इसे मृत्यु का टीला भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो इसे मृत्यु का टीला भी कहा जाता है। अब चलते हैं अगले प्रश्न को, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी कि सेबी के पहले अध्यक्ष कौन थे। आपसे पूछा कि भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड के पहले अध्यक्ष कौन थे, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। वर्तमान अध्यक्ष और पहले अध्यक्ष कौन है, तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, डॉक्टर SA दवे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। सेबी यानी इसका फुल फॉर्म ध्यान रखिए, सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया की स्थापना 1988 में एक अविनियमित संस्था के रूप में की गई थी। इस समय इसके पहले अध्यक्ष डॉक्टर SA दवे, बाद में 1992 में इसे संवैधानिक या वैधानिक दर्जा दिया गया जब सेबी एक्ट 1992 लागू हुआ। सेबी का मुख्यालय कहां, तो सेबी का मुख्यालय मुंबई में है। स्थापना वर्ष 1988, वैधानिक दर्जा मिला 30 जनवरी 1992 को। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न पूछा है घेरिया नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है। आपसे पूछा है कि घेरिया नृत्य जो है निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, गुजरात। गुजरात इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। घेरिया नृत्य गुजरात का एक पारंपरिक लोक नृत्य है। यह खासकर कच्छ क्षेत्र में प्रसिद्ध है। गुजरात के अन्य प्रमुख नृत्य की बात करें तो गरबा, डांडिया, होली नृत्य, टिप्पणी नृत्य है। गुजरात की बात करें तो महाराष्ट्र की भी जान लीजिए। महाराष्ट्र के जो प्रमुख नृत्य हैं वह लावड़ी, तमाशा, कोली। पंजाब का भांगड़ा और गिद्दा, हरियाणा का फाग, धमाल, सैमी है। अब चलते हैं अगले प्रश्न को, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है वह पूछा है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद में राष्ट्रपति की विशेष अभिभाषण से संबंधित है। आपसे पूछा कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद में राष्ट्रपति की विशेष अभिभाषण से संबंधित है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1987 इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। 1987 भारतीय संविधान में संसद में राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण से संबंधित है। राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह हर नए लोकसभा के प्रथम सत्र की शुरुआत में संसद को संबोधित करे। हर वर्ष के पहले सत्र की शुरुआत में संसद के दोनों सदनों लोकसभा और राज्यसभा को संयुक्त रूप से संबोधित करे। इस अभिभाषण में सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की रूपरेखा प्रस्तुत की जाती है। बाकी विकल्पों की बात करें तो अनुच्छेद 81 लोकसभा की संरचना से संबंधित है। अब चलते हैं अगले प्रश्न क्यों, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे। अगला प्रश्न जो पूछा है निम्न देशों और उनकी राजधानियों में से कौन सा सुमेलित युग्म है। गलत
आपसे पूछा कि निम्न देशों और उनकी राजधानियों में से कौन सा युग्म गलत है, यानी कि आपको गलत विकल्प छांटना है। चलिए बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर आप लोग को बताना है। बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी वियना है, या एकदम सही, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है, या भी सही है। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी। स्विट्जरलैंड की राजधानी बीजिंग दिया हुआ है, गलत हो जाएगा। स्विट्जरलैंड की राजधानी बीजिंग नहीं है। बीजिंग तो जो है वह आपकी बीजिंग जो है आपका, वह आपका चीन की राजधानी है, ना कि स्विट्जरलैंड की। स्विट्जरलैंड की राजधानी क्या है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा है आपसे, जो कि आज का अंतिम प्रश्न है। आपसे पूछा है संयुक्त राष्ट्र संगठन को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आपसे पूछा कि संयुक्त राष्ट्र संगठन को किस वर्ष नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी 2001 में। ऑप्शन ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा 2001 में। ऑप्शन ए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2001 में। संयुक्त राष्ट्र की यूनाइटेड नेशन यूएन को 2001 में नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसे शांति, मानवता की सेवा और वैश्विक संघर्षों के समाधान में योगदान के लिए दिया गया। बाकी बात हो रही संयुक्त राष्ट्र की, तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में स्थित है। इसमें इसके 193 सदस्य देश हैं, तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। तो ये थे आपके टॉप जी के जीएस के प्रश्न जो आपके रेलवे या किसी भी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। अब आज के वीडियो से प्रश्न है, इसका राइट आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के वीडियो से प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, आपसे पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है। आपसे पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है। इसका जो भी राइट आंसर होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और हाँ देखिए, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग रेलवे एग्जाम टारगेट। फॉर मोर अपडेट प्लीज सब्सक्राइब रेलवे एग्जाम टारगेट चैनल को। जय हिंद, वंदे मातरम।